मैं हकीम हसन बिन सुल्तान भट्टी और आज हम बात करेंगे अक्सीर खांसी शरबत के बारे में। ये शरबत खुशक और बलगमी खांसी और गले की खराश और नज़ला ज़ुकाम में इंतहाई मुफीद है। ये दौरे वाली खांसी को ख़त्म करता है और बलगम की पैदाइश को रोकता है और फेफड़ों की झिल्ली में मौजूद सोजश जिससे फेफड़ों में खिंचाव पैदा हो जाता है उस सोजश को ये दूर करता है। ये इंतहाई कीमती अज्जा से बना है और आप पूरे पाकिस्तान में कहीं भी ये शरबत हमसे मंगवा सकते हैं। इंतहाई खुश जायका और मुस्तनद दारे से बना है। मज़ीद मालूमात के लिए आप व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं।